आप लोगों का स्वागत है मेरे YouTube चैनल पे। आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए एक जो माइक है पॉटरॉन्स का, जो बहुत ही ज़बरदस्त साउंड रिकॉर्ड करता है और बैकग्राउंड नॉइस को भी इजीली इन्हेंस करता है। तो आप लोगों के सामने आज हम डेमो करने वाले हैं पॉटरॉन्स का माइक, जो AI इनबिल्ड ब्लॉग नेट 1 है। 360 साउंड पिकअप है जिसका, और AI फॉरवर्ड माइक्रोफोन। तो इसका करेंगे हम अनबॉक्सिंग, जो आप लोगों के सामने किया जाएगा। तो आप देख सकते हैं इसमें एक सी टाइप केबल है और अंदर निकलेगा आपका माइक, जिसका लुक होने वाला है कुछ ऐसा। और ये जो साउंड रिकॉर्ड हो रहा है वो इसी माइक से है, जो बैकग्राउंड नॉइस को इतना ही क्लियरली आप लोग सुन पा रहे होंगे। तो आप लोगों को दिखा देते हैं कि कैसा मॉडल है इसका। जो माइक होगा वो इस टाइप का होगा। आप लोगों को अब देख सकते हैं ये माइक बहुत ही शानदार है ये माइक। और ये मेरा पहला वीडियो है इस माइक से रिकॉर्ड किया हुआ। अब पहला वीडियो है ये मेरा, जो इसी माइक को यूज किया गया है इस वीडियो में। अगर आप लोगों को भी ऐसा ही माइक चाहिए तो आपको मैं वीडियो में लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन पे। आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं, और अमेजोन पे या फ्लिपकार्ट है जहाँ से आप ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हैं। चलो ठीक है गाइस, धन्यवाद। आप लोग हमारा वीडियो देखें